सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर न्यू वीडियो। तो आज हम दोबारा आ चुके हैं अनबॉक्सिंग करने माय न्यू बिजनेस की। तो आप देख सकते हैं ये है स्कूटर क्यूरेस्ट बिजनेस टाइकून। तो ये मुझे मैं लाया था। इसकी MRP की बात कर लेते हैं तो ये आता है अपना 800 रुपीज़। देख सकते हैं यहाँ पे, आपको पता नहीं दिखेगा या नहीं दिखे, 799 प्राइस दे रखी है। और ये आता है 800 में। तो 1 रुपये का घपला कर देते हैं ये, मतलब 1 रुपये तो चलता रहता है। तो बात करें इसके डब्बे की तो क्वालिटी बहुत बढ़िया है, हैवी डब्बा है एंड बहुत बड़ा भी है। तो अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है क्यूरेस्ट बिजनेस टाइकून, the classic game of business. This is business. ये बिजनेस है। तो आप देख सकते हैं ये बिजनेस गेम कुछ इस तरीके का होने वाला है। और अपन यहाँ से देख ले तो यहाँ पे हॉलीवुड, कुतुब मीनार वगैरह वगैरह बने हुए हैं। और यहाँ पे फिर से इसका नाम लिखा है और बस यहाँ पे स्कूटर लिखा है। और यहाँ पे इसकी करेंसी बनी हुई है, ये पूरा गेम बना हुआ है। यहाँ पे टाइकून इंट्रोडक्शन है, ये वही आ गया। फिर इसके पीछे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा सा डब्बा है जिसमें एक पूरी फैमिली बिजनेस खेल रही है। और ये अपन को ऑलमोस्ट 800 का पड़ जाता है। और इसको अपन, ये एज 8+ है तो प्लीज़ 8+ बच्चे खेलना है इसे, जो भी आप लोग। तो और इसे 2 to 6 प्लेयर्स खेल सकते हैं। तो फटाफट से अपन अनबॉक्स करते हैं। अब आप सोचोगे अनबॉक्स कैसे करेंगे, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं। तो गाइस, अंतरम मंत्रम काली कलंतर चित्रा वित्रा अपना औजार आ चुका है गाइस, देख सकते हैं। इतने से अपन अनबॉक्स कर लेंगे। तो फटाफट से अपन इसको अनबॉक्स करते हैं। लेट्स स्टार्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टेपिंग है, इसको अपन कट कर लेते हैं। यहाँ पे भी आई है टेपिंग, बहुत ज़्यादा देता है यार ये लोग। ये पूरा यहाँ पे भी दे रखी है, पूरा अच्छे से पैक करा है ना। अब फाइनली अपने औजार को वापस रख देते हैं, है ना। तो अब बारी आती है इसको खोलने की। तो खोलते ही अपन को ना खुल जा तो अंदर से अपन को कुछ ये सब दिखता है, क्यूरेस्ट बिजनेस टाइकून। तो लेट्स सी व्हाट इनसाइड इन दिस बॉक्स। तो देखते हैं। ओह, ये सब बोर्ड है, गेम है, मतलब ये गेम का बोर्ड बना हुआ है ना, भारी वो है पूरा। तो काफ़ी मज़ेदार तरीके से खुलता है ये। कैसे खुलेगा? हाँ गाइस, ये ऐसे खुलता है। और ये है एक, ये पूरा बोर्ड, ये बिजनेस, इसके ऊपर बिजनेस चलेगा। और इसी को अभी अपन इसको अभी साइड में रखते हैं। और इसके साथ अपन को एक मैनुअल मिलती है जिसमें ये सब लिखा है कि कैसे खेले। बस बहुत पतली सी मैनुअल है, तो इसकी अपन को भी ज़रूरत नहीं क्योंकि मुझे आता है। तो अब इसमें आता है ये कार्ड्स। ये है गाइस लकी चांस। तो इसमें क्या होता है गाइस, अपनी टर्न आती, देखिए रुकिए। जैसे ये बिजनेस का बोर्ड आ गया अपने पास। ना इस पे जो लकी चांस है ना, ये देखिए, ये कहाँ गया, ये देखिए, ये लकी चांस है ना। इस पे अपन को, ये अपनी जो गोटी होती है वो इस पे आती है। तो अपन को इसमें से एक कार्ड मिलता है लकी चांस का। और आपको भी आता ही होगा वैसे गाइस। और ये है कार्ड, जिसको जो अपन टाइकून खरीदते हैं उसके कार्ड्स कुछ इस तरीके से मिलते हैं, इतने सारे, ठीक है। तो इन सब के कार्ड्स भी आ चुके हैं अपने पास। अब
और यहाँ पे जैसे ये आगे ट्रेजर चेस्ट, मतलब ट्रेजर चेस्ट में क्या होता है, मतलब जैसे अपने लकी चांस में होता है ना, वैसे ही ट्रेजर चेस्ट में होता है। तो इसी के साथ इसको रखते हैं और ये अपन को मिलता है 2 ब्लैंक एक्स्ट्रा कार्ड। इसको अगर अपना कोई कार्ड घूम जाए तो अपन इसको प्रिंट करवा सकते हैं। ये एक्स्ट्रा कार्ड देना बहुत अच्छी चॉइस आ जाती है। तो अभी इन सबको अपन रखते हैं साइड में और यहाँ पे देखते हैं और क्या है इसके अंदर। तो आप देख ही सकते हैं कि इसकी करेंसीज है, ये करेंसीज है, इसमें ये है 50, ये है 50 है ना। फिर इसके बाद ये 50 में इतने सी हैं और इसके बाद ये आता है 100 के सारे भरे हुए, पूरा पैकेट भरा हुआ है। ये 100 के हैं और ये 500 के हैं और ये 20 के हैं एंड ये 10 के हैं, ये 5 के हैं, 5 तक के भी है गाइस इसमें, 5 के। और इसमें है 1 तक के, 1 रुपीज़ तक के हैं गाइस। वो रुपीज़ तो नहीं, कैनेडियन बोलता है इसे, तो कैनेडियन क्या मुझे आता नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये है 1 रुपीज़ क्या कैनेडियन, जो भी बोले है ना। तो इसमें ये सब देखने को मिलता है। फिर अपने ये पॉलिथीन आती है जिसमें 6 जनों की गोटियाँ और डाइस है। तो ये 6 जनों की गोटियाँ से अपन खेल सकते हैं। ये आ चुकी है, ये रेड हाउस है, पर इसको हाउस नहीं, इसको होटल कहते हैं और इसको हाउस कहते हैं। तो ये बिजनेस पड़ा है अपन को। तो ये सब आ जाता है इस बिजनेस के अंदर। तो बस इतना ही है इसके अंदर और कुछ नहीं है। बस ये करेंसी कार्ड्स एंड ये बोर्ड, जो कि इतना प्यारा बोर्ड है गाइस, कितने मस्त तरीके से खुलता है। मैं आपको गाइस दिखाता हूँ बोर्ड। ये देखिए गाइस, ये बोर्ड है, कितना मस्त बोर्ड है। तो ये सब कुछ सामान आता है इसके अंदर, बोर्ड मैनुअल। ये बोर्ड अपन उठा लेते हैं, ये फोल्डेबल बोर्ड है, ये आता है बोर्ड, ये अंदर ये मैनुअल ये अंदर, फिर ये बॉक्स। तो इसी के साथ अपन ने इसको वापस पैक कर दिया। और यहाँ पे क्या लिखा है, इंट्रोड्यूसिंग टाइकून द मास्टर ऑफ न्यू एज करेंसी। गाइस आप देख सकते हैं ऐसा सा है पीछे से। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपसे कल। अभी के लिए बाय बाय।